ऑलराइट फ्रेंड्स, अब आपको एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट पे मैं लेके चलता हूँ, एंड दैट इज योर मार्केट साइज एंड मार्केट शेयर का जो वेरियंसेज है, और कभी कभी अपने को कंट्रीब्यूशन अप्रोच, मार्जिनल कॉस्टिंग अप्रोच भी रिकंसिलेशन में हम लोग कैसे लगाएंगे वो भी आप जरा देख लीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओके, आप जरा देखिए, दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 28 है फ्रेंड्स, अपना क्वेश्चन नंबर 28 है। ऑलराइट फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 28 अपना चल रहा था, स्टार्ट हुआ है पेज नंबर 11.69 से और ये कंटिन्यू हो रहा है 11.70 पे, 11.70 पे, 11.69 से लेके 11.70 पे ये कंप्लीट हो रहा है फ्रेंड्स। देखिए जरा अपना फ्रेंड्स, एक कंपनी विच यूजेज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग मार्जिनल कॉस्टिंग राइट furnishes the following details relating to a single product manufactured and sold in the quarter. Sales budget अपने को दे रखा है 6000, actual दे रखा है 6400, all figure in 1000, sales 1500, 1696, direct material, direct labor, variable overhead, total variable cost. The sales budget is based on expectation of the company's estimate market share of 12%. The market report reveals that the actual sales of the product in the whole country for the quarter is 60,000 units. Further data are given as under standard and actual, direct material, direct labor required. Compute the following variances for the quarter: gross margin, market size, market share, volume variance, sales price, direct material usage and price, direct labor efficiency and rate, variable overhead efficiency and expense. Prepare a operating statement reconciling the budgeted contribution with actual contribution. इसका मतलब reconciliation. हमारे steps क्या है बोलिए फटाफट. Step 1, cost sheet. Cost sheet always on the basis of budgeted production. Step 2, profit and loss account, always on actual production. Step 3, reconciliation. तो इन्होंने पहला आंसर में अपने को वेरियंसेज पूछे, दूसरे में रिकंसिलेशन. ओके, पर गो बाई सेम फॉर्मेट ओनली. ओके, आ जाइए आप स्टेप नंबर 1 फ्रेंड्स. मार्जिनल कॉस्ट कॉन्सेप्ट आपको फॉलो करना है यहां पे. स्टेप नंबर 1, स्टेटमेंट showing cost sheet approach है अपना marginal costing. टोटल पर यूनिट बजटेड यूनिट्स इज 6000, ऑल फिगर इन 1000. ओके, पहला ए सेल्स 1500, B variable cost, direct material, direct labor 240, 360, variable overhead, variable overhead 240, 360, 600, contribution, sales
So yes or no, friends? It means your total will be 1500 minus 240, 360, 600 is 1500, 6000 is 250, 240 divided by 40 rupees per unit, 360, 60 rupees per unit, 600, 100 rupees per unit. 250 less 40 less 60 less 100 is 50 rupees per unit. Say yes or no, friends. Right, friends? So this is your 6000 units total. Your sales is 1500. At the rate of 250, 1500 ko agar divide karenge 6000 se, 240. 40 rupees, 360, 60 rupees, 600, 100 rupees and 300 and 50 rupees. Say yes or no, friends. Clear hua kya? This is what your contribution per unit. Aapka kya ho jayega? Contribution per unit. Say yes or no, friends. Ab aap aa jaiye, friends. This is your step number 2. Your step number 2. Statement showing profit and loss. Actual units is 6400 per unit and total A for sales. The actual sales is 1696. B for variable cost, direct material, direct labor, variable overhead, and baki ka is your contribution. Say yes or no. 270, then 416, and then 648. It means 1696 minus 270 minus 416 minus 648 is 362. 1696 divided by 6400, 265. 270 divided by 6400. 42.1875. 416 divided by 65. 648. 6.4 is 101.25. 42.1875. 65. 101.25. Minus 265 is 56.5625.
और आप पीएनएल अकाउंट बना के भी बना सकते हो करके ना, पीएनएल अकाउंट बना के भी आप बना सकते हो। ऑलराइट, अब आप आ जाइए फ्रेंड्स, ये अपन को दे रखा है। अब स्टेप नंबर थ्री आपका हो जाएगा आंसर नंबर टू, प्रिपेयर एन ऑपरेटिंग स्टेटमेंट रिकनसाइलिंग द बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन विद एक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन। ओके, सो दिस इज योर स्टेप नंबर थ्री। स्टेटमेंट शोइंग रिकंसिलेशन, बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन, और ये आपका आ जाएगा एक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन। सही है सर, व्हाट इज योर एक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन इज 362, 362। सही है सर फ्रेंड्स, एंड ऑल फिगर इज इन 1000 और बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन इज 300। बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन 300 एंड एक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन इज 362, बाकी का जो बचेगा दैट इज योर वेरियंसेस। अब आप आ जाइए आंसर नंबर वन, आंसर नंबर वन इज ए एनालिसिस ऑफ वेरियंस। स्टैंडर्ड एक्चुअल केजी रेट अमाउंट, केजी रेट अमाउंट, सही है सुनो फ्रेंड। देन लेबर वेरियंस आर्स रेट अमाउंट, आर्स रेट अमाउंट, वेरिएबल ओवरहेड वेरियंस आर्स रेट अमाउंट, आर्स रेट अमाउंट, सेल्स मार्जिन वेरियंस इज यूनिट्स रेट अमाउंट, यूनिट्स रेट अमाउंट। मेटेरियल कॉस्ट वेरियंस, मेटेरियल यूसेज वेरियंस, मेटेरियल रेट वेरियंस, लेबर कॉस्ट वेरियंस, लेबर रेट लेबर एफिशिएंसी, लेबर रेट, वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरियंस, वेरिएबल ओवरहेड एफिशिएंसी वेरियंस, वेरिएबल ओवरहेड एक्सपेंस और रेट वेरियंस, सेल्स मार्जिन वेरियंस,
सेल्स मार्जिन वॉल्यूम, सेल्स मार्जिन प्राइस। सही है सोनू, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? और उनको फिर अपन रिकंसलेशन में ले जाएंगे। इस सबको हम कहाँ ले जाएंगे फ्रेंड्स, बोलो? रिकंसलेशन के अंदर इसको ले जाएंगे करके ना। सही है सोनू। अब आप आ जाइए 1/1। क्या बोल रहा है? मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन। दिस इज योर मटेरियल वेरियंस ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन ऑफ 6,400 यूनिट्स। इट मीन्स 246,400 डिवाइडेड बाय 6,000। 240 डिवाइडेड बाय 6,000 इंटू 6,400 इज 256। स्टैंडर्ड रेट ऑफ मटेरियल अपने को दे रखा है 8 रुपीज पर केजी, डिवाइडेड बाय 8 एंड दिस कम्स टू 32। सही है सर। दिस कम्स टू, बोलो, दिस कम्स टू 32। टू लैक 56,000 एंड दिस कम्स टू 32,000 केजी। ओके, नाउ लेबर का कॉस्ट इज 3,60,000। हियर वी आर टेकिंग इन रुपीज वैल्यू ओनली। 2,40,000 डिवाइडेड बाय 6 मल्टीप्लाई बाय 6,400, देन 3,60,000 इंटू 6,000, 6,400, 3,60,000 डिवाइडेड बाय 6 इंटू 6,400, 384। डायरेक्ट लेबर का रेट इज 6 रुपीज पर आवर डिवाइडेड बाय 6 इज 64,000 आवर्स। ओके, तो आर्स आपके वेरिएबल ओवरहेड में भी क्या रहेंगे? सेम। अगर कुछ नहीं बोला है तो आर्स हमेशा क्या रहते हैं फ्रेंड्स? आर्स अपने हमेशा क्या रहेंगे? सेम, 6,400। सही है सर। अब आ जाइए 6,400 वेरिएबल ओवरहेड इज, दिस इज 600, दिस इज फॉर 6,000। तो 6,400 के लिए कितना होगा? इट मीन्स 6 लैक्स डिवाइडेड बाई 6,000 इंटू 6,400 इज 6,40,000 डिवाइडेड बाई 64,000 इज 10। बजटेड यूनिट 6,000, बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन अपना आया था 3 लैक्स। इट मीन्स 3 लैक्स डिवाइडेड बाय 6,000 एंड दिस कम्स टू 50। एक्चुअल यूनिट 6,400, एक्चुअल सेलिंग प्राइस माइनस बजटेड कॉस्ट। एक्चुअल सेलिंग प्राइस इज 1,696 डिवाइडेड बाय 6,400, 1,696 डिवाइडेड बाय 6,400 इज 265। बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन, बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन इज 50 रुपीज पर यूनिट। इट मीन्स द बजटेड कॉस्ट रहा होगा, बिकॉज 250 अपना सेलिंग प्राइस था, 50 कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो 200 अपना वेरिएबल कॉस्ट रहा होगा। इट मीन्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट इज 200, 265 माइनस 200 इज 65, 6,400 इंटू 65 इज 416। सही है सन आवर्स। ओके, नाउ एक्चुअल आवर्स का रेट, एक्चुअल आवर्स डायरेक्ट मटेरियल इज 7.5, डायरेक्ट मटेरियल इज 7.5 एंड दिस इज 6.4।
what is the material cost is 2,70,000. So 2,70,000 divided by 7.5 is 36,000. 416 divided by 6.4 is 65. Then variable overhead 648 in ours is 65. 648 divided by 65 is 9.97. material cost variance क्या कॉस्ट सोचा था 256, क्या कॉस्ट आ रहा है 270, क्या कॉस्ट सोचा था 256, क्या कॉस्ट आ रहा है 2,70,000. 256 लेस 270 इज 14,000 एडवर्स, 32,000 उसके सामने 36,000, 32,000 उसके सामने 36,000, रेट हमारा था 8 के सामने 7.5, 8 के सामने 7.5, एंड व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी रेट पार्ट मल्टीप्लाई बाय एक्चुअल क्वांटिटी एंड व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी पार्ट मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड रेट. सही है सोनो फ्रेंड्स, याद आ रहा है 32,000 माइनस 36,000 इनटू 8 इज 32,000 एडवर्स, 8 माइनस 7.5 इनटू 36,000 इज 18,000 फेवरेबल. सो 32,000 एडवर्स प्लस 18,000 फेवरेबल इज 14,000 आपका क्या हो जाएगा इज ए एडवर्स. लेबर कॉस्ट वेरियंस क्या कॉस्ट सोचा था 384, क्या कॉस्ट आ रहा है 416, क्या कॉस्ट सोचा था 384, क्या कॉस्ट आ रहा है 416. इट मीन्स 384 लेस 416 इज 32,000 एडवर्स. All right, friends. So 32,000. It means labor. Labor में आपका क्या था 64,000 आर 64 के सामने आपको 65 और रेट में आपको लेबर रेट में 6 की जगह 6.4 इंटू 65,000 और दिस इज 6. व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी पार्ट मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड रेट, व्हेनेवर देयर इज अ रेट पार्ट मल्टीप्लाई बाय एक्चुअल क्वांटिटी, दिस इज 6,000 एडवर्स, 6 लेस 6.4 इंटू 65,000 इज 26,000 एडवर्स. 26,000 एडवर्स प्लस 26,000 एडवर्स इक्वल टू 32,000 एडवर्स. वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरियंस 640 के सामने 648, 640 के सामने 648 एंड दिस कम्स टू 8,000 एडवर्स एंड देन आर 64 के सामने 64 के सामने आर 65, रेट
रेट था 10 की जगह 9.97, 10 के सामने 9.97 इंटू 65 इंटू 10, 64 लेस 65 इंटू 10 इज 10,000 एडवर्स, 10 माइनस 9.97 इंटू 65 इज 2000 फेवरेबल। लास्ट आपका बचा सेल्स मार्जिन 3 लाख, 3 के सामने 416, 3 के सामने 416 इज 116 एडवर्स। यूनिट्स 6,400 पर यूनिट रेट इज 50, 6,600 इंटू 50 इज 20,000 फेवरेबल रेट। 50 के सामने रेट इज 50 के सामने रेट इज 65 इंटू 6,400, 50 लेस 65 इंटू 6,400 इज 96,000 फेवरेबल। दिस इज फेवरेबल ना फ्रेंड्स, फेवरेबल। ट्वेंटी प्लस 96 इज 116 फेवरेबल। Say yes or not. Perfect, clear or not? Now you come to reconciliation. This is due to material usage variance, due to material rate variance, labor efficiency, labor rate, variable overhead, efficiency, variable overhead, rate, sales margin, volume, sales margin rate. So yes, numbers. Material usage 32,000 adverse, 18,000 favorable. देखिए जरा ना फ्रेंड्स, मटेरियल यूसेज 32,000 एडवर्स, मटेरियल रेट 18,000 फेवरेबल। six thousand adverse, 26,000 adverse. Variable overhead efficiency 10,000 adverse, 2,000 favorable. 10,000 adverse, 2,000 favorable. Sales margin 20,000 favorable, 96,000 favorable. 20,000 favorable,
and 96,000 favorable. Now you check this. This is your, we are taking figure not in thousand, we are taking figure in rupees. So 3 lakhs minus 32,000 plus 18 plus 6 minus 26 minus 10 plus 2 plus 20 plus 96. So yes or no? Alright friends, labor efficiency variance is 6,000. Labor efficiency variance is 6,000 adverse, 26 adverse. अब आप जरा देख लीजिए, final answer will be 3 lakhs less 32,000 add 18,000 less 6,000 less 26,000 less 10,000 add 2,000 add 20,000 add 96,000 is 3,62,000. So yes or no friends, अब आप आ जाइए, क्या क्या आपने से पूछ रहा है क्वेश्चन में ना फ्रेंड्स, वन बाई वन. कंप्यूट द फॉलोइंग वेरियंसेस फॉर द क्वार्टर. ग्रॉस मार्जिन सेल्स, मार्केट साइज वेरियंस, मार्केट शेयर वो बाद में लेते हैं, वॉल्यूम वेरियंस. वॉल्यूम वेरियंस तो अपने कैलकुलेट कर लिया था, ग्रॉस मार्जिन वॉल्यूम. दिस इज योर ग्रॉस मार्जिन वॉल्यूम. ग्रॉस मार्जिन वॉल्यूम हम लोगों ने ये वेरियंस कैलकुलेट कर लिया था. उसके बाद सेल्स प्राइस वेरियंस. सेल्स प्राइस वेरियंस, मार्जिन प्राइस वेरियंस इज ऑलवेज सेल्स. डायरेक्ट मटेरियल यूसेज वेरियंस. डायरेक्ट मटेरियल यूसेज, डायरेक्ट मटेरियल प्राइस, डायरेक्ट मटेरियल प्राइस. डायरेक्ट लेबर एफिशिएंसी, लेबर एफिशिएंसी. लेबर रेट, लेबर रेट. वेरिएबल ओवरहेड एफिशिएंसी, वेरिएबल ओवरहेड एफिशिएंसी एंड वेरिएबल ओवरहेड एक्सपेंडिचर और रेट. नाउ फ्रेंड्स इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन. वॉल्यूम जो होता है, वॉल्यूम के भी दो रीजन हो सकते हैं. एक आपका रहेगा मार्केट साइज वेरियंस, मार्केट साइज, और एक आपका रहेगा मार्केट शेयर. मार्केट साइज एंड मार्केट शेयर, एक आपका रहेगा मार्केट साइज और एक आपका रहेगा मार्केट शेयर. साइज, साइज में इसका मतलब हम लोगों ने सोचा था कि हमारा सेल होगा 6,000 यूनिट्स. हमारा सेल कितना होगा? 6,000. द सेल्स बजट इज बेस्ड ऑन एक्सपेक्टेशन ऑफ द कंपनीज एस्टिमेट ऑफ मार्केट शेयर 12%, which is 12%. इसका मतलब आपका बजटेड मार्केट साइज क्या हो गया? बजटेड मार्केट साइज हो जाएगा आपका फ्रेंड्स इज 50,000 यूनिट्स. बजटेड मार्केट साइज, लेकिन एक्चुअल में आपका सेल कितना हुआ है? मार्केट साइज इज 60,000. एक्चुअल मार्केट शेयर मल्टीप्लाई बाई हमारा कितना शेयर होना चाहिए, इट मींस 12%. हमारा कितना है? इज ए
12% एंड बजटेड कंट्रीब्यूशन कितना है आपका 50. इट मींस 50 माइनस 60 इंटू 12% इंटू 50 इज 60,000 एंड सही है. सुनो, बजटेड मार्केट साइज माइनस एक्चुअल मार्केट साइज इंटू परसेंटेज इंटू बजटेड कंट्रीब्यूशन. बजटेड मार्केट साइज हमारा क्या था? बजटेड मार्केट साइज हम लोगों ने एस्टिमेट किया था 6,000 विच इज 12% ऑफ द मार्केट. इसका मतलब मार्केट का साइज क्या रहा होगा फुल? मैंने सोचा कि टोटल मुझे 6,000 स्टूडेंट मिलेंगे विच इज 12% ऑफ द मार्केट. इट मीन 50,000 एक्चुअल मार्केट साइज 60% 12 बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन 50 ये 60 फेवरेबल. अब आप शेयर आप देखिए क्या ऐसा हुआ है क्या. इट मीन्स बजटेड इन एक्चुअल माइनस एक्चुअल इन एक्चुअल बजट से बजटेड शेयर इन एक्चुअल माइनस एक्चुअल इन एक्चुअल. एक्चुअल में सेल हुआ है हमारा 60,000 तो 60 का 12% मुझे कितना मिलना चाहिए 7,200 मिला. कितना है 6,400 800 यूनिट का लॉस हो गया. बजटेड कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 50. इट मींस 7,200 6,400 इंटू 50 एंड दिस कम्स टू 40,000 एडवर्स. मिलके आपका क्या हो जाएगा 20,000 फेवरेबल. आप देख लीजिए वॉल्यूम वेरियंस क्या आ रहा है 20,000 फेवरेबल. मीन्स 60,000 टोटल सेल्स हुआ है. 60,000 टोटल सेल्स हुआ है. 12% अपना है 7,200 एक्चुअल 6,400 7,200 के सामने 6,400 बजटेड कॉन्ट्रीब्यूशन 50. इट मीन्स आपका कॉन्ट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा लॉस 40,000. मीन्स हमने को मिलना जब मार्केट साइज 60,000 है तो मुझे कितने यूनिट्स मिलने चाहिए. मुझे यूनिट्स मिलने चाहिए 7,200 यूनिट्स मिले 6,400 इंटू 50 और मेरा क्या हो जाएगा 40,000 एडवर्स. 60 फेवरेबल 40 एडवर्स मिलके एक ड्यू टू साइज. मार्केट का जो साइज था उसका क्या रहा एक ड्यू टू शेयर. सही है. सुनो ओके. इसके बाद मैं आपको एक क्वेश्चन कराने वाला हूं जिसमें मई 22 में जो एग्जैक्टली सेम सम पूछा हुआ है हिल गए थे स्टूडेंट्स कॉन्सेप्चुअल करके ना मैं आपको कराता हूं. ओके थैंक यू.